हेलो दोस्तों अगर आप यूके में पढ़ाई करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए एक बड़ी ख़बर है यूके गवर्नमेंट ने स्टूडेंट वीजा रिक्वायरमेंट्स में कुछ बड़े बदलाव किए हैं जो आपको जरूर जानने चाहिए जनवरी 2025 से फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स में इंक्रीजमेंट की जा रही है चाहे आप ग्रेजुएट स्टूडेंट हों या हाई सेकेंडरी स्टूडेंट आई पी या डिओ की तैयारी कर रहे हों ये जानकारी आपके लिए बहुत जरूरी है तो बदलाव क्या है जनवरी 2025 से आपको लिविंग एक्सपेंसेस के लिए जो प्रूफ दिखाना है उसकी अमाउंट बढ़ा दी गई है अगर आप लंदन में पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको हर महीने 1,483 पाउंड दिखाने होंगे और अगर आप लंदन के बाहर पढ़ाई कर रहे हैं तो ये अमाउंट 1136 पाउंड पर मंथ हो जाएगी प्रीवियसली ये अमाउंट थी वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड थर्टी फोर पाउंड अगर आप लंदन में स्टडी कर रहे हैं और आउटसाइड लंदन ये अमाउंट थी वन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री पाउंड पर मंथ अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों किया गया तो इसका मेन रीज़न है यूके में बढ़ती कॉस्ट ऑफ लिविंग और इन्फ्लेशन जी हाँ यूके गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया है कि ये रिक्वायरमेंट्स डोमेस्टिक स्टूडेंट मेंटेनेंस लोन्स के साथ अलाइंट हों ताकि स्टूडेंट्स खुद को सही तरीके से फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकें अब इसका उन स्टूडेंट्स पर क्या असर होगा जो यूके में स्टडी के लिए जा रहे हैं? सबसे पहले आपको वीजा अप्लाई करते समय इन नई फाइनेंशियल अमाउंट्स का प्रूफ देना होगा इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आप अपनी सेविंग्स को फिर से सोचें या स्कॉलरशिप्स और फंडिंग ऑप्शंस के बारे में जानकारी लें प्लानिंग अभी से शुरू कर दीजिए एक सवाल जो हमें अक्सर मिलता है वो ये है कि क्या ये चेंजेस सभी टाइप्स के स्टूडेंट वीज़ास पर लागू होंगे इसका जवाब है हाँ ये बैचलर और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स दोनों पर लागू होगा तो ध्यान रखें कि आपका पेपर वर्क सही हो और ये भी चेक करें कि आपकी कोर्स ड्यूरेशन के हिसाब से आपको कितना फंडिंग दिखाना होगा तो ये थी यूके स्टूडेंट वीजा फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स की लेटेस्ट अपडेट अगर आप यूके स्टडी वीज़ा के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो अभी से तैयारी शुरू कर दें अगर आपको लगता है कि ये प्रोसेस थोड़ा कॉम्प्लेक्स है तो कोई चिंता की बात नहीं है हमारी गाइडेंस आपके लिए ये सारा प्रोसेस आसान बना सकती है हमारी एक्सपर्ट टीम आपकी पूरी मदद करेगी चाहे वो वीज़ा एप्लीकेशन हो फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स का प्रूफ तैयार करना हो या स्कॉलरशिप्स के बारे में गाइडेंस चाहिए हो बस हमें कांटेक्ट कीजिए और हम आपको पूरी गाइडेंस देंगे अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको वीजा प्रोसेस स्टडिंग अब्रॉड टिप्स और आईएल्स पीटीई टी ड्यूओलिंगो की तैयारी से जुड़ी और भी जानकारी मिल सके कमेंट्स में हमें अपने सवाल पूछें और हम अगले वीडियो में उनका जवाब देंगे तब तक के लिए गुड बाय